क्या चीज से आया है? स्कूटी से भींग भींग के, समझा। एक दिन हमको क्या बोल रहा है, रौनक तेरा टॉवल थोड़ा यूज कर ले रहे हैं। हमने क्या हुआ? बोले अभी थोड़ा सा ना भींग गए बे, बारिश में करता है। बोले करवा निकालता। अबे नहीं, घरवा से ना निकल चुके थे। बड़ा क्या सोचती होगी क्या? गेम तो करिए देंगे हम, काहे कि उसका भी काम तो हम ही को ना करना है। पावर ना, देखिए कितना गड्ढा, कितना गड्ढा। यही है रांची का प्रशासन का रोड। और देखिए हमारा थार, यही है पावर थार का। 5 फीट गड्ढा में गाड़ी घुस चुका है। देखिए ऑफ रोडिंग हो रहा, प्रॉपर ऑफ रोडिंग। ये है रांची का रोड। रांची झारखंड की राजधानी, मतलब झारखंड की राजधानी रांची, कोयला की नगरी। देखिए रोड, देखिए हेमंत सोरेन अच्छा काम करेंगे। कब करेंगे वो समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन करेंगे। थार का पावर देख लीजिए भैया, मजा आ गया। चलिए गाड़ी को एकदम भगाइए अब, इधर से घुस जाइए और कठल मोड़, पिसका मोड़ होते हुए अपना अड्डा चलते हैं हम लोग, समझ रहे हैं। अरे रे रे रे, ये तो बहुत स्पीड भाग रहा है गाड़ी एकदम। थार अचानक से एकदम पकड़ लेता क्या स्पीड। तो देखिए ये मेरे मौसी का बन रहा है। ये तो रिजॉर्ट बना दी मौसी। मौसी को हमको भेजना होगा फोटो। अरे भाई तो रेस्टोरेंट बना दीजिए, देखा। दारू का पैसा। When you have money, you have honey. When you don't have money, you don't have honey. इसलिए पैसा इज एवरीथिंग, मनी कैन बाय एवरीथिंग। देखे थे ना अंबानी की शादी में। और ये देखिए रांची का डेवलपमेंट का बहुत ज्यादा खुल गया भाई। इधर सब क्या बोलते हैं, टाइल्स मार्बल वाला देख रहा, कार स्पा सेंटर। बेसिकली आज हम लोग का दिन काफी हेक्टिक था। हम लोग विधानसभा कहाँ गए थे? सचिवालय गए थे। क्या क्या किया हम लोग? जिला परिषद भी गए थे। हाँ जिला परिषद है बड़ी मम्मी, तो हम लोग को लिए तो सब बाएं हाथ का खेल है। पेपर ऊपर बनवा लिए, अपना टेंडर निकालेंगे खुद से और खुद से बना देंगे बिल्डिंग विल्डिंग। धसाएंगे नहीं, नहीं। हाँ उसको आराम से अच्छा सीमेंट लगाएंगे हम लोग। लगाएंगे एसीसी या कॉन्क्रीटो सीमेंट, डीजी नोवोको का। बांगर उंगर नहीं लगाएंगे भाई। बड़ा ठेकेदार बना, नामी ठेकेदार। देखिए कैसा रांची है। लाइट वाइट देना चाहिए भाई, स्ट्रीट लाइट एकदम गर्म। क्या बोला यार, रांची भी वैसे ही हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। जब हम बनेंगे कुछ, देखो डॉगी के लिए घर बनाना होगा हम लोग को। देख रहे हैं आज 2-2 को भेटा गया रोड में, बता रोड में निकल गया। वाह अच्छा शोरूम खोल दिया भाई इधर। तो स्पाई का लोग सुधारी लेके आता था। पूरा रांची में उधारी लेंगे तो घर बन जाएगा। सब जगह कुछ मान लेंगे। भगवती टावर क्या है इसमें, ब्रिक्स और कुछ अपार्टमेंट बना है। आज से 5 साल या 6 साल जब हम डीपीएस में थे, कुछ नहीं था इस रास्ता में, कुछ नहीं। हम लोग आते थे घूमने। रोड बहुत बड़ा चीज होता है भाई, डेवलपमेंट का फैक्टर होता है। लेन रोड हो गया मतलब सब कुछ। हाँ थार का सस्पेंशन देख सकते हैं। हाँ सस्पेंशन तो तगड़ा था भाई। अब काफी ज्यादा फोर्स पकड़ लेता है गाड़ी। अरे रे इतना स्पीड में ही नहीं। अरे रे तो गाड़ी एकदम कपा रहा है। इधर से हम लोग अरगोड़ा होकर निकलेंगे। नहीं सीधा चलेगा। इसका मोड़ भी ठीक है क्या? डायरेक्ट ब्रिज बनते हुए अपना जीजाजी का यहीं बन रहा है। हॉस्पिटल बनाएंगे, क्या बनाएंगे तो फ्यूचर में जब आप हमको 1 साल बाद देखिएगा तो हो सकता है उस हॉस्पिटल को हमें उद्घाटन करते हुए मिलेंगे। ये है अपना कटहल चौक, कटहल मोड़ चौक। अपना मार्ट खुला है। हाँ देखिए अपना मार्ट। ये साला भी बहुत अच्छा बिजनेस है भाई, बहुत अच्छा बिजनेस। इधर से निकल जाता है लोहरदगा का रास्ता है, ये इधर से अरगोड़ा का रास्ता है, सेक्सी सा रास्ता है। और ये सामने हमारा बलेनो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यूनियन टेरिटरीज का गाड़ी, ये गवर्नमेंट ऑफिशियल होंगे। और देखिए रांची का ब्रिज बन रहा है, बन जाएगा। थोड़ा कैमरा साफ कर लेते हैं। कैमरा भी हाँ ब्रिज पूरा पहुंच चुका है भाई। यहाँ से उठेगा
रातू रोड से। और ये हमारे आगे स्कॉर्पियो हाइब्रिड VLX मॉडल है ये। VLX है ना भाई। ये हमारे और अपोलो टायर दिख रहा है कितना मस्त भाई। टायर वायर का भी बिजनेस ठीक है लेकिन अपोलो टायर अभी हमारा एक ग्रुप है, वो दोस्त है, वो उसका किसका किसका वो जो वो मोराबादी में नहीं मिला था विशाल वल्लभ, ओह झारखंड और बिहार का वो हेड है। हेड बना हुआ है। हेड बन गया अपना ही दोस्त है, कोई दिक्कत नहीं है। KTM का भी, अरे यहाँ पे इसका भी शोरूम है ना कावासाकी का। कावासाकी, हाँ। अब हमको नहीं पता ना, 3-4 महीने से ना बाइक वाइक का बहुत शौक हो रहा है कि वो कुछ हमको ट्रैम ले थोड़ा। हाँ। जो ऑफरोडिंग वाला हमको भी मन कर रहा है ऑफ रोडिंग करे थोड़ा। 500 सीसी वाला लेके क्या बोलता अपना है, एक दिन चले चल देखा जाए, चल सकते हैं। जाके देख सकते हैं, देखने में क्या है। ये है अपना पिस्का मोड़। और जीज का दुकान दिखाता है ना, जीज का भाई का, ठीक है, यहीं आसपास में है, दवा दुकान है। देखिए रांची का डेवलपमेंट देखिए। और ये है अपना अनडेवलप देखिए, फिर डेवलपमेंट दे दीजिए। हाँ दिखा देंगे, सब दिखा देंगे भाई लोग को। भाई लोग को टेंशन नहीं लेना है। ब्रिज बन जाने के बाद पूरा रोड एकदम मज़ा आ जाएगा जाने में। यही है रियाजी का भाई का दुकान, देखिए वाला। अच्छा ये दवाखाना, हाँ माँ दुर्गा मेडिकल हो, वो सेम नाम से रखा हुआ। बहुत भाई दवा में तो पैसा तो है। जब ये रोड बन जाएगा ना मज़ा आ जाएगा। यहाँ से स्टार्ट हो जाता है अपना रातू रोड। और रातू रोड से स्टार्ट होते होते, लेकिन जानता है ब्रिज जब से बनाना चालू किया ना जाम नहीं लग रहा है भाई। रोड साइड कर दोनों साइड साफ कर दिया। BMW देख रहा है कितना लंबा है, घूमने नहीं सक रहा है भाई। GT होगा, हाँ GT है। ये है 700। ऐसा है तो Tucson है, देखो ये क्रेटा का बड़ा भैया Tucson। टॉक्सॉन, लेकिन चला है ना कोरिया की तरह का दुकान को छोला। और ये है अपना रातू रोड का ब्रिज भाई, क्या ब्रिज बना रहा है। रांची अब डेवलपमेंट की। और रांची में देखो IIM हो गया, IIT धनबाद हो गया, XLRI हो गया, लेकिन और एक दो को बढ़िया कॉलेज चाहिए रांची को डेवलप। MIT तो है चलो ठीक है, लेकिन एक बड़ा कॉलेज चाहिए यहाँ पे। मतलब उसके बाद स्टूडेंट कॉर्पोरेट ऑफिस चाहिए थोड़ा डेवलपमेंट के लिए। और ये अपना सेक्सी सा ब्रिज बन रहा है, ब्रिज नहीं ब्रिज। इसमें लगा हुआ है जिंदल पैंथर का छड़। रेज गया, स्कॉर्पियो को कोई ठोक दिया, रोड रेज हो रहा है यहाँ पे। पब्लिक उतर के मारने उतर गया। स्कॉर्पियो वाले से पंगा ले रहा भाई, बताओ खड़पटना अगर आज मोटर देख रहे हैं सटा दिया होगा। देखे फिर भी थेतर जैसा लग रहा है। देखे ठीक है, सोमवार तो कोई मत कीजिए, इसको इतवारे में कीजिए ना। और ये रहा अपना ब्रिज। अपना रातू रोड पहुंच चुके हैं। यहाँ से कार फ्लाई होके डायरेक्ट नेताजी का घर, अमित यादव का घर में एकदम छत में गिरेगा। और उसके छत से एकदम नारियल का पानी के साथ। बिरला ओपस पेंट भी बहुत अच्छा पेंट निकाला है, बढ़िया काम कर रहा है। अनन्या बिरला काम कर रही है, बिरला ओपस। यहाँ लोग क्या करते पता है, दारू लेता है, नहीं पीने का रहता है ना, वापस वो कर देता है दारू दुकान में लोग। ठीक है लगा। और यहाँ पे गुपचुप ये है हनुमान मंदिर जी, माँ काली मंदिर। और यहाँ पे लालू वालू लोग हो सकते हैं, तो एक बार हम लोग हाय हेलो बस ऊपर ही ऊपर कर देंगे। क्या लालू जी क्या मोनू जी ऐसा कर देना होगा। ये अपना दोस्त का बस काउंटर कृष्णा यादव जी का है। और कहाँ नहीं लालू जी लोग नहीं हैं, लोग लग रहा है। और ये है अपना दुर्गा मंदिर।